मम्मा, हाँ आज क्लास में पता है क्या हुआ? क्या? वो मेरी क्लासमेट है ना मैगी। हाँ आज वो टिफिन में मैगी लेकर आई थी। फिर उसको क्लास में सारे छेड़ रहे थे, मैगी की मैगी, मैगी की मैगी, मैगी की मैगी। अच्छा बेचारी। हाँ मम्मा, और फिर मैंने सबको डांटा और चुप करवा दिया। ये तूने सही किया। हाँ सही तो है, लेकिन उसके बाद कहने लग गए मैगी की मैगी कुत्ते के मुंह में, मैगी की मैगी कुत्ते के मुंह में। क्यों? क्योंकि एक स्पून मैगी मैंने भी खा ली थी ना।